दोस्तों, ये लड़की को मुकेश अंबानी ने एक चैलेंज देते हैं। बोला है, अगर तुम इस गोल्डन वायर से बाज वाले पक्षी बना देते हो तो तुम्हें 10 लाख रुपया दे देंगे। वो पक्षी काफी खतरनाक होना चाहिए। ये चैलेंज तो काफी हार्ड रहता है, लेकिन 10 लाख की बात जो है, इस लड़की ने चैलेंज को एक्सेप्ट करके बनाने लगते हैं। अब इस गोल्डन वायर से लास्ट में ऐसा पक्षी बना दिया जिसे देख आप भी हैरान हो जाओगे। उससे देखने से पहले पैसों पर मौज कर रहे हो। आपको उन पैसों की कीमत तब पता चलेगी कि उन 2 पैसों को कमाने के लिए एक बाप कितनी मेहनत करता है। तो आज उस प्यारे पापा के लिए सिर्फ एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, और जिसके पास दिल नाम की चीज ही नहीं है वह कृपया वीडियो से दूर रहे। साथ ही अपने प्यारे पापा के लिए यह वाला इमोजी जरूर सेंड कर। तो लास्ट में जब ये बन जाता है तो इतना खतरनाक लगता है।